साउंड की स्पीड पे एक सवाल बना के इसे अच्छे से समझ लेते हैं। तो हमें दिया हुआ है, व्हेन महेश वॉज डांसिंग ऑन अ ब्रिज हिज फोन सडनली ड्रॉप्स ऑफ इनटू द रिवर 180 मीटर्स बिलो। महेश मेरा बहुत ही अच्छा दोस्त है और इसे डांस करना बहुत ही पसंद है। तो एक दिन ये एक ब्रिज के ऊपर डांस कर रहा था और अचानक से इसका फोन ये उसके पॉकेट से स्लिप हो गया और नीचे नदी में जाके गिर गया 180 मीटर नीचे। आफ्टर हाउ लॉन्ग विल ही हियर अ स्प्लैश। अब जैसे ही उसका फोन ये नदी के पानी में टकराएगा तो एक छपाक से आवाज आने वाली है। तो फोन के स्लिप होने के कितने देर बाद उसे ये स्प्लैश सुनाई देने वाली है। और हमें दिया हुआ है कि इस्तेमाल करो कि साउंड की स्पीड होती है 340 मीटर पर सेकेंड और एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जी, इसकी वैल्यू लेना है 10 मीटर पर सेकेंड या फिर 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। अब देखो, सवाल पढ़ने के बाद सबसे पहला स्टेप होता है सारी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन को एक अच्छे से डायग्राम में उतार लेना। तो यहां मैंने पहले से ही डायग्राम को बना के रखा हुआ है तुम्हारे लिए। ये हो गया मेरा दोस्त महेश, जिसे कि डांस करना बहुत ही पसंद है। ये पुल के ऊपर डांस कर रहा है और अचानक से इसका फोन ये इसके पॉकेट से स्लिप होकर नीचे गिर जाता है और ये जा गिरता है कुल 180 मीटर नीचे। इसे भी नोट कर लेते हैं, 180 मीटर्स नीचे। अब देखो, जैसे ही फोन ये पानी में जाके टकराएगा तो एक छपाक से आवाज आने वाली है। अब हमें ये पता लगाना है कि फोन के स्लिप होने के कितने देर बाद महेश को ये साउंड सुनाई देगी। तो जब मैंने पहली बार इस सवाल को देखा तो मुझे लगा यार जितना टाइम लगने वाला है फोन को ऊपर से नीचे आने में, ठीक उतने ही समय बाद महेश को आवाज सुनाई देने वाली है। मेरा मतलब है कि देखो, अगर ये फोन कुल 5 सेकंड में ऊपर से नीचे गिर जाता है तो बिल्कुल ही 5 सेकंड के बाद महेश को आवाज सुनाई देने वाली है, क्योंकि यार आवाज ये तो तुरंत सुनाई देती है ना हमें। लेकिन नहीं, ये गलत है। देखो, साउंड की भी एक फिक्स्ड स्पीड होती है। साउंड को भी एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक ट्रैवल करने में कुछ ना कुछ टाइम लगता है। तो देखो, जब यहां पे फोन हमारा पानी को हिट किया तब यहां पे साउंड जनरेट होने वाली है और इस साउंड को यहां नीचे से ऊपर पहुंचने में कुछ ना कुछ टाइम लगने वाला है। मान लो कि कुछ 0.2 सेकंड का टाइम लगा, तो यानी कि फोन के स्लिप होने के बाद टोटल 5 सेकंड लगे इसे नीचे गिरने में और 0.2 सेकंड लगे आवाज को ऊपर पहुंचने में। तो यानी कि टोटल टाइम हो गया 5.2 सेकंड का। 5.2 सेकंड के बाद महेश को यह आवाज सुनाई देगी कि फोन नीचे गिर चुका है और पानी की स्प्लैश की आवाज आएगी। तो यानी कि इस सवाल को सॉल्व करने के लिए हमें 2 कैलकुलेशन करने पड़ेंगे। पहला तो ये कि फोन को नीचे पहुंचने में कितना टाइम लगा और दूसरा ये कि साउंड को ऊपर आने में कितना टाइम लगा। तो अब यही करते हैं। अब इसके पहले कि मैं तुम्हें ये करके दिखाऊं, वीडियो को एक बार पॉज करो और इसे खुद से ट्राई करो। अब अगर तुमने ट्राई कर लिया है तो अब देखते हैं। सबसे पहले हम सवाल में लिखी हुई इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन को एक जगह पर लिख लेने वाले हैं। तो देखो, यहां पर दिया हुआ है कि महेश अपने फोन को ड्रॉप करता है। अब देखो, ये एक वर्ड ये बहुत ही बड़ा हिंट है कि ऑब्जेक्ट की इनिशियल वेलोसिटी ये 0 होने वाली है। ये फोन बस ड्रॉप हो रहा है, छूट रहा है, यानी कि स्टार्टिंग में इसकी वेलोसिटी 0 होने वाली है। तो इनिशियल वेलोसिटी u, दिस इज 0 मीटर्स पर सेकेंड। और हाँ, यहाँ पे फोन हमारा 180 मीटर नीचे की तरफ डिस्प्लेस हो रहा है, यानी कि फोन की डिस्प्लेसमेंट ये हो गई 180 मीटर्स। और हाँ, फोन की वेलोसिटी ये चेंज कर रही है, ये स्टार्ट हो रही है रेस्ट से, लेकिन फिर तुम अंदाजा लगा सकते हो कि इसकी वेलोसिटी बढ़ती चली जाएगी, यानी कि यहाँ पे हमारा फोन ये एक्सेलरेट भी कर रहा होगा। और हाँ, जब भी कोई चीज फ्री फॉल करे ना, तो यानी कि वो ग्रेविटी के कारण एक्सेलरेट करती है। और एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, इसकी वैल्यू हमें पता है, ये होती है 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के बराबर। लेकिन यहां हमें सवाल में दिया हुआ है कि हम उस वैल्यू को 10 मान सकते हैं ताकि कैलकुलेशन में थोड़ी आसानी हो जाए। तो एक्सेलरेशन ये हमें दिया हुआ है एस 10 मीटर्स पर सेकेंड स्क्वायर। वैसे हाँ, एक इंपॉर्टेंट चीज, एक्सेलरेशन ये पॉजिटिव भी हो सकती है या फिर नेगेटिव भी हो सकती है। देखो, अगर कोई भी ऑब्जेक्ट इसकी वेलोसिटी बढ़ रही हो तो यानी कि एक्सेलरेशन उसकी पॉजिटिव है, और अगर ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी कम हो रही हो तो यानी कि उसकी एक्सेलरेशन नेगेटिव है। देखो, यहां पे हमारा फोन ये नीचे की तरफ गिर रहा है, तो यानी कि हमारी फोन की वेलोसिटी ये बढ़ती चली जा रही है। इसका अंदाजा तुम लगा सकते हो, है ना। तो यानी कि इस केस में एक्सेलरेशन ये पॉजिटिव होने वाला है। लेकिन अगर यहीं पे महेश ने फोन को ऊपर की तरफ उछाल दिया होता तो तुम अंदाजा लगा सकते हो कि फोन की वेलोसिटी ये कम होती चली जाएगी, फिर 0 और फिर ये नीचे की तरफ बढ़ती चली जाएगी, है ना, नीचे की तरफ गिरने लगेगी। तो यानी कि इस केस में अपवर्ड मोशन में यहाँ पे फोन की वेलोसिटी कम हो रही है, तो यानी कि इस अपवर्ड मोशन में एक्सेलरेशन ये नेगेटिव होती। लेकिन हाँ, यहाँ इस केस में एक्सेलरेशन ये पॉजिटिव है क्योंकि फोन नीचे की तरफ गिर रहा है। अब देखो, हमें ये सारी चीजें दी हुई हैं और हमें पता लगाना है कि टाइम कितना लग रहा है फोन को ऊपर से नीचे आने में।
तो यानी कि ये हो गया एक एक्सेलरेटेड, ये एक यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन का एग्जांपल। यहाँ पे एक्सेलरेशन कांस्टेंट है ना, तो यहाँ इस केस में हम इस्तेमाल करने वाले हैं एक इक्वेशन ऑफ मोशन का। तो ये हो गई हमारी 3 कॉमनली यूज्ड इक्वेशन ऑफ मोशन। अब इन तीनों में से किसी एक का इस्तेमाल करके हम इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे। तो कौन सी है वो इक्वेशन? आओ तीनों को एक एक करके चेक करते हैं। तो ये हो गई हमारी पहली इक्वेशन, और इसमें v रिप्रेजेंट करता है फाइनल वेलोसिटी को। यार इसकी वैल्यू तो कहीं दी हुई है ही नहीं, तो यानी कि ये अननोन है। u इसकी वैल्यू हमें पता है, a इसकी वैल्यू भी हमें पता है, t इसकी वैल्यू हमें पता नहीं है। तो यार एक इक्वेशन और 2 अननोन, ये तो बड़ी नाइंसाफी है। इसका इस्तेमाल तो हम नहीं कर पाएंगे इसे सॉल्व करने के लिए, तो इसे हम हटा देते हैं। हाँ, फिर आओ देखते हैं सेकेंड इक्वेशन को। तो s इसकी वैल्यू हमें दी हुई है, u पता है, t ये नहीं पता है, a इसकी वैल्यू पता है, और t। यार इस इक्वेशन में तो केवल एक ही अननोन है, वो है t। तो यानी कि इसका इस्तेमाल करके हम टाइम t की वैल्यू को कैलकुलेट कर पाएंगे। तो यही हो गई हमारी फाइनल इक्वेशन। इसे मैं साइड में रख देता हूं। हाँ, वैसे आओ तीसरे वाले को भी चेक कर लेते हैं। अरे यार ये क्या, तीसरे वाले में तो टाइम t की वैल्यू है ही नहीं, तो इसका इस्तेमाल करके तो कोई फायदा होने वाला है ही नहीं, क्योंकि हमें तो t को कैलकुलेट करना है ना। तो इसे भी हटा दो। ओके, हाँ, तो अब आओ इस इक्वेशन का हम इस्तेमाल करते हैं। अब सारी वैल्यूज को मैं केवल सब्स्टिट्यूट करके अलजेब्रा की मदद से टाइम t की वैल्यू को कैलकुलेट कर लेने वाला हूं। तो अगर तुमने इस सवाल को पहले सॉल्व नहीं किया है तो एक बार पॉज करके खुद से ट्राई कर लो। अब अगर तुमने ट्राई कर लिया है तो अब देखते हैं। तो यहाँ पे s की वैल्यू हो गई 180 मीटर्स। अब इसे लिख लेते हैं 180 मीटर्स। वैसे मैं यहाँ पे यूनिट्स को नहीं लिखने वाला हूँ क्योंकि मेरे पास जगह की थोड़ी सी कमी है, ठीक है। वैसे यहाँ पे सारे वेरिएबल्स ये स्टैंडर्ड यूनिट्स में दिए हुए हैं। ये देखो मीटर पर सेकेंड, मीटर, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। इसका मतलब कि टाइम की वैल्यू ये भी स्टैंडर्ड यूनिट में ही आने वाली है, ये भी सेकेंड में ही आएगी, तो घबराने की कोई बात नहीं है। वैसे तुम सही सही यूनिट्स का इस्तेमाल करके ही लिखना, ठीक है। तो 180 इज इक्वल टू u इंटू टी। अब देखो यार u की वैल्यू तो हो गई 0, यानी कि ये पूरा टर्म हो जाएगा 0, तो इसे भूल जाओ। इज इक्वल टू हाफ इंटू एक्सेलरेशन इंटू टी स्क्वायर। अब एक्सेलरेशन की वैल्यू है 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, और टाइम इसकी वैल्यू तो हमें कैलकुलेट करनी है, तो इसे मैं ऐसे ही लिख देता हूँ टी स्क्वायर। अब अलजेब्रा की मदद से हम टी की वैल्यू को निकाल लेने वाले हैं। तो देखो ये 2 10 को काट देगा 5 टाइम्स, और मुझे क्योंकि यहाँ से 5 को हटाना है और टी स्क्वायर को एक साइड पर रखना है ना, तो मैं दोनों साइड 5 से डिवाइड कर देने वाला हूँ। दोनों साइड 5 से डिवाइड कर देंगे तो इक्वालिटी बराबर रहेगी, और ये 5 से 5 यहाँ कैंसिल, और ये 5 इसे काट देगा। 5 3 जा 15, 16 17 18, 3 3 0 30, यानी 5 6 जा 30, 36। तो यानी कि मेरे पास फाइनली बचा टी स्क्वायर इज इक्वल टू 36। अब अगर मैं दोनों साइड रूट लूं तो मेरे पास बच जाएगा t इज इक्वल टू प्लस माइनस 36 का रूट हो गया 6, और यूनिट्स हो जाने वाले हैं सेकेंड्स। अब तुम ये सोच रहे हो यार ये -6 सेकेंड, इसका क्या मतलब है? तो यार इसे अभी के लिए इग्नोर कर दो, ठीक है। इसके बारे में भी जानने का कोई फायदा है नहीं। t इज इक्वल टू +6 सेकेंड्स। हमें केवल मतलब है कि फोन जब पॉकेट से गिरा तो फिर इसे कितना टाइम लगा ये नीचे पहुंचने में, यानी कि टाइम हमारा पॉजिटिव में ही आने वाला है ना, तो केवल हम पॉजिटिव साइन पे ही ध्यान देने वाले हैं। तो ये हमने निकाल लिया कि कितना टाइम लग रहा है फोन को नीचे पहुंचने में। तो यहां हमने पहली कैलकुलेशन तो कर ली, लेकिन यहां पे हमें एक और कैलकुलेशन करना बाकी है कि जो साउंड यहां पे जनरेट होगी ना, उसे नीचे से ऊपर पहुंचने में कितना टाइम लगने वाला है, ये हमें कैलकुलेट करना है। तो इसे मैं यहां पे साइड में कैलकुलेट कर लेता हूं। हाँ, अब क्या तुम्हें लगता है कि इसके लिए भी हमें इक्वेशन ऑफ मोशन का इस्तेमाल करना पड़ेगा? तो देखो ये जरूरी नहीं है। यहां पे हमें पता है कि साउंड की स्पीड ये एक कांस्टेंट नंबर होती है। साउंड ये नहीं एक्सेलरेट करता है और नहीं डिसलरेट करता है ग्रेविटी के अंदर, ये हमेशा एक फिक्स स्पीड के साथ ही ट्रैवल करता है। तो यानी कि इसे कैलकुलेट करने के लिए हम अपने बेसिक फॉर्मूले का इस्तेमाल कर सकते हैं। स्पीड इज इक्वल टू डिस्टेंस बाय टाइम। इसका इस्तेमाल हम तभी करते हैं जब ऑब्जेक्ट की एक्सेलरेशन ये 0 हो। तो हाँ, आओ यही करते हैं। तो यहाँ पे स्पीड ऑफ साउंड ये मुझे दी हुई है एज 340 मीटर्स पर सेकेंड। 340 दिस इज इक्वल टू डिस्टेंस ट्रेवल बाय साउंड। तो देखो साउंड को भी यहाँ 180 मीटर ट्रैवल करके ऊपर पहुंचना पड़ेगा, तो यानी कि डिस्टेंस होगी 180, और टाइम ये इसकी वैल्यू तो हमें कैलकुलेट करना है, तो डिवाइड बाय टी। अब अगर मैं अलजेब्रा करूं तो फिर यहाँ पे टाइम टी इज इक्वल टू हो जाएगा 180 बाई 340, 180 डिवाइड बाई 340। अब इसे मैंने पहले ही कैलकुलेटर की मदद से कैलकुलेट कर रखा है, तो इसकी वैल्यू कुछ आती है एज 0.53 सेकेंड्स के बराबर, 0.53 सेकेंड्स। तो यानी कि साउंड को नीचे से ऊपर पहुंचने में लग गए 0.53 सेकेंड्स। अब देखो टोटल टाइम हो जाएगा जितना टाइम लगा फोन को नीचे आने में, यानी कि 6 सेकेंड्स, प्लस साउंड को जितना टाइम लगा ऊपर जाने में,
यानी कि 0.53 सेकेंड्स, यानी कि टोटल टाइम हो गया, टोटल टाइम इज इक्वल टू 6 प्लस 0.53 यानी कि 6.53 सेकेंड्स। तो यानी कि फोन गिरने के 6.53 सेकेंड्स के बाद महेश को एक स्प्लैश सुनाई देने वाली है। लेकिन जहां तक मुझे महेश के बारे में पता है, यह आवाज सुनने के बाद भी महेश को यह पता नहीं पड़ेगा कि उसकी फोन गिर चुकी है।